हाउ टू डाउनलोड एंड यूज फ्री डिफरेंट टाइप ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट। अगर किसी वीडियो पे एक अच्छा सा ट्रांजिशन के साथ अगर एक नेक्स्ट लेवल का ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट यूज किया जाए तो वीडियो भी एडवांस लेवल पे एडिटिंग होता है और व्यूअर्स को भी काफी तगड़ा पसंद आता है वो वीडियो। सो इस वीडियो पर मैं तुम्हें बताने वाला हूँ किस तरीके से इन सारे ट्रांजिशन इफेक्ट को डाउनलोड करना है बिल्कुल कॉपीराइट फ्री, एंड कैसे यूज करना है प्रॉपर तरीके से वो भी बताऊंगा। So let's start, but don't forget to hit that subscribe and like button. ओके तो सबसे पहले मैं तुम्हें बताऊंगा ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना कहाँ से है। देखो, अगर तुम किसी भी जगह से ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट लोगे तो कोई भी तुम्हारे वीडियो पे कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक का मामला तुम्हें देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि देखो एक छोटा सा 2-1 सेकंड का ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट यूज़ कर लोगे तो कोई भी ऐसा आपके वीडियो के अंदर कोई भी इफेक्ट नहीं आने वाला है। एंड रही बात यहाँ पर पहचानने का, तो कोई भी पहचान नहीं पाएगा कि मतलब डिटेक्ट करना उतना ज़्यादा आसान नहीं है कि ये साउंड इफेक्ट कहाँ से यूज़ किया गया है। लेकिन फिर भी तुम्हें यहाँ पर सेफ एंड सिक्योर 100% सेफ एंड सिक्योर 2 पर्टिकुलर प्लेस बताऊंगा जहां से तुम फ्री साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए पहला जो यहाँ पर तरीका बताऊंगा वो है एक वेबसाइट के बारे में। और अगर तुम इस वेबसाइट में सीधा पहुँचोगे क्रोम ब्राउज़र पे आके तो तुम्हें साउंड इफेक्ट का पेज मिलेगा ही नहीं, तुम ढूंढ ही नहीं पाओगे। सो बेहतर ये होगा कि मैंने जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक देकर रखा है तुम वहाँ पर क्लिक करो। वहाँ पर क्लिक करते ही डायरेक्टली तुम यहाँ पर पहुँच जाओगे एंड साउंड इफेक्ट के पेज पे पहुँच जाओगे एंड यहाँ पर किसी भी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो। पर जो ग्रीन दिख रहा है इन सारे साउंड इफेक्ट को तुम डाउनलोड नहीं कर सकते हो, ठीक है, यहाँ पर। एंड इसको अगर तुम प्ले करोगे तो ये ऑडियो जंगल ऐसे बोलते रहेगा, ठीक है। इसको आपको पे करना है, मतलब यहाँ पर खरीदना है। लेकिन अगर तुम फ्री में डाउनलोड करना चाहते हो तो ये वाले जितने सारे नीचे आपको दिखेंगे सारे को सारे यहाँ पर आप लोग फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। कोई भी तुम्हें प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर प्ले करके देख सकते हो, ठीक है। बहुत सारे साउंड इफेक्ट आपको फ्री में, यहाँ पर ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट आपको फ्री में मिल जाएगा। ये देख सकते हो हुश वाला ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो जितने सारे साउंड इफेक्ट यहाँ पर तुम्हें मिलेगा सबको प्ले करके देख लेना। एंड प्ले करके देखने के बाद यहाँ पर जो भी पसंद आए यहाँ पर सिंपली डाउनलोड का एक निशान मिलेगा, सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। एंड जैसे क्लिक कर दोगे यहाँ पर कंफर्म डाउनलोड फॉर मोबाइल, यहाँ पर गेट अनलिमिटेड, यहाँ पर सिंपली डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर देना तो यह डाउनलोड हो जाएगा एंड आप तुम्हारे यहाँ पर ऑडियो लाइब्रेरी पे, मतलब ऑडियो पे सेव हो जाएगा। ये तो था पहला तरीका कुछ एक्सक्लूसिव साउंड इफेक्ट के लिए। अब यहाँ पर दूसरा हम बात करेंगे यूट्यूब। यस, यहाँ पर तुम्हें यूट्यूब पे आके सर्च करना है ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट। एंड जैसे तुम ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट लिख के सर्च करोगे बहुत सारे यहाँ पर ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट तुम्हें देखने को मिलेगा। किसी को भी तुम यहाँ पर अपने वीडियो पे यूज़ कर सकते हो। लेकिन सेफ एंड मतलब सेफ्टी के लिए मैं कुछ मतलब ट्रांजिशन वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दूंगा, तुम उसको बेझिझक डाउनलोड करके अपने वीडियो के अंदर यूज़ कर सकते हो, कोई भी तुम्हें प्रॉब्लम नहीं होगा। सो चेक आउट माई डिस्क्रिप्शन बॉक्स टू डाउनलोड फ्री ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट। और हाँ, अब ये मत बोलना कि यूट्यूब का ये जो जितने सारे वीडियोस का ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट दिख रहा है इसको डाउनलोड कैसे करें, क्योंकि ये इलीगल है, ये मैं नहीं बता सकता इस वीडियो पे, ये तुम्हें खुद ही करना होगा, बहुत ईजी है। और अगर तुम्हें नहीं पता यूट्यूब वीडियो डाउनलोडिंग प्रोसेस तो तुम यहाँ पर मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, बता दूंगा, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स। तो अब बात करते हैं ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट को प्रॉपर तरीके से यूज़ कैसे करें। तो इसके लिए तुम्हें काइनमास्टर एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन कर लेना है। देन यहाँ पर मीडिया पे क्लिक करके पर्टिकुलर जितने सारे यहाँ पर इमेजेस या फिर वीडियोज़ हैं सारे के सारे यहाँ पर इमेजेस या फिर वीडियोज़ को यहाँ पर इम्पोर्ट कर लो। पर्टिकुलर वीडियो या फिर फोटो क्लिप्स को यहाँ पर इंपोर्ट करने के बाद सबसे पहले तो तुम्हें ट्रांजिशन एक अच्छा सा लेना होगा। तो इसके लिए तुम्हें प्लस आइकन पे क्लिक करके यहाँ पर आपको पहले से ही कुछ ट्रांजिशन मिल जाता है जो किसी काम का होता ही नहीं है। तो तुम यहाँ पर गेट मोर पे क्लिक करके या फिर ऊपर जो यहाँ पर निशान दिख रहा है यहाँ पर क्लिक करके इंटरनेट कनेक्शन को ऑन कर लेना। उसके बाद वहाँ पर क्लिक करके काफ़ी सारा आपको बेहतरीन ट्रांजिशन इफेक्ट देखने को मिलेगा जो मैंने डाउनलोड करके रखा है, ये सबको तुम यूज़ कर सकते हो। तो जितने सारे वीडियोज़ या फिर फोटोज है सारा के सारे यहाँ पर जितने सारे जो तुम्हें पसंद आता है वो तुम ट्रांजिशन इफेक्ट सबसे पहले यूज़ कर लो एंड उसका ड्यूरेशन भी अच्छे से रख लेना। मेरे हिसाब से 5 सेकंड रखना काफ़ी अच्छा होगा। उसके बाद आपने यहाँ पर अपने हिसाब से ट्रांजिशन काफ़ी अच्छा ट्रांजिशन लगाने के बाद तुम्हारा ट्रांजिशन जहाँ पर शुरू हो रहा है, ठीक है, इस तरीके से खींचो एंड खींचते खींचते तुम्हारा ट्रांजिशन जहाँ शुरू हो ट्रांजिशन पोजीशन यहाँ पर करेक्ट करने के बाद सिंपली यहाँ पर ऑडियो पे क्लिक करो। ऑडियो पे क्लिक करने के बाद अगर तुमने डाउनलोड किया है तो ऑब्वियसली वो डाउनलोड पे ही होगा। फोल्डर्स पे क्लिक करो, देन यहाँ पर डाउनलोड, एंड मैंने यहाँ पर डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो यहाँ पर देखो मेरा हुश वाला साउंड इफेक्ट मैं यूज़ करूँगा।
देन यहाँ पर तुम क्लिक करके यहाँ पर सुन सकते हो, यहाँ पर क्लिक करके। देन जो भी यहाँ पर साउंड इफेक्ट है उसको सिंपली यहाँ पर प्लस आइकन पे क्लिक करके ऐड कर लो। एंड जैसे यहाँ पर ऐड कर लोगे, अब इसका पोजीशन हमें अच्छे तरीके से एडजस्ट करना होगा। देन यहाँ पर सबसे पहले तुम्हें सुनना होगा, ठीक है। यहाँ पर प्ले करो, ये देख सकते हो गाइस, बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमारे यहाँ पर पोजीशन खड़ा हो चुका है, ठीक है। मैं फिर से एक बार दिखा देता हूँ, ये देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर फिर से जो दूसरा तुम्हारे यहाँ पर थर्ड यहाँ पर ट्रांजेक्शन यहाँ पर टाइम है, तो वहाँ पर तुम्हें और यहाँ पर ऑडियो पे क्लिक करके ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पर इसके ऊपर एक बार क्लिक करें साउंड इफेक्ट के ऊपर, देन यहाँ पर 3 डॉट मिलेगा ऊपर, देन डुप्लीकेट, देन इसको यहाँ पर खींच के इस तरीके से दूसरा साउंड इफेक्ट यहाँ पर तरफ लेकर आओ। एंड उसके बाद फिर से यहाँ पर सुनो, एंड देख सकते हो गाइस, खतरनाक तरीके से हमारा जो ट्रांजेक्शन साउंड इफेक्ट था वो ऐड हो चुका है। तो थोड़ा सा पहले हो रहा है साउंड, ठीक है, तो हम इसका एडजस्ट करेंगे अच्छे से, ठीक है। तो ये देख सकते हो गाइस, हो चुका है। तो इस तरीके से तुम्हें हर एक यहाँ पर ट्रांजेक्शन के सामने यहाँ पर इसको डुप्लीकेट करके लेकर आना है, ठीक है। और अगर तुम अलग कोई और अलग यहाँ पर ट्रांजेक्शन यूज़ करना चाहते हो अलग अलग, तो यहाँ पर ऑडियो के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर तुम फिर से डाउनलोड के ऊपर क्लिक करके वो जो भी यहाँ पर साउंड इफेक्ट है उसको यूज़ कर सकते हो। उसके बाद तुम्हारा वीडियो बनकर तैयार हो जाएगा। एंड सिंपली यहाँ पर एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करके तुम एक्सपोर्ट कर लो।